हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज मैं दिखाती हूँ कि खाने में क्या क्या बनाई हूँ। ये रहा चावल और नेनुआ का सब्जी, चने का दाल, चने का चटनी, हरे चने का चटनी, और मैं बनाई हूँ करेला का भुंजिया। इसके साथ मैं बनाई थी आलू का चोखा और थोड़ा सा सलाद में कट की हूँ, और आलू पटर का भी भुंजिया बनाई हूँ, और मैं बनाई थी दाल। और आप लोग बताइए कि आपके यहाँ नवरात्रा में लहसुन प्याज बंद है? मेरे यहाँ तो बंद है, प्योर शुद्ध खाना। और मैं दाल देना भूल गई थी, तो मैं फिर से दाल देने जा रही हूँ।